हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से आप अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे यहाँ पे मैं आपको अपने नाम की जो है रिंगटोन प्ले करके दिखाता हूँ। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अपने नाम की रिंगटोन कैसे बना सकते हैं और उसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर जो है रिंगटोन में कैसे लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को स्टार्ट ऐसे एंड तक ज़रूर देखें, और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आपने वहाँ से उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपने अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर उसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपने अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर उसे ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप ओपन करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। पहली दफ़ा आप ओपन करेंगे तो आपसे ये कुछ परमिशंस मांगेगा, आपने उसको अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे माय रिंगटोन पे आपने क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पे मैंने अपने नाम की एक रिंगटोन बनाई हुई है। तो इस तरह आप कैसे अपने नेम की रिंगटोन बना सकते हैं। तो यहाँ पे आपने प्लस वाले आइकन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे प्रीफिक्स पे क्लिक कर देना। तो यहाँ पे आपने सेलेक्ट कर लेना है कि किस तरह से आपका नाम लिया जाए। हेलो करके लिया जाए या मिस्टर करके लिया जाए या मिस करके लिया जाए, किस तरह से। तो यहाँ पे हम जो है मिस्टर पे सिलेक्ट कर लेते हैं, वो काफ़ी अच्छा लगता है। उसके बाद यहाँ पे आपने अपना नेम दे देना है। ठीक है फ्रेंड्स। और उसके बाद यहाँ पे पोस्ट फिक्स पे आपने क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपने जो है सिलेक्ट कर लेना है कि किस तरह से आपका मतलब जो है रिंगटोन आए। यहाँ पे योर फ़ोन इज़ रिंगिंग, प्लीज़ आंसर द फ़ोन, प्लीज़ पिकअप द फ़ोन, या समवन इज़ कॉलिंग यू टेक योर फ़ोन। तो यहाँ पे हमने जो है समवन कॉलिंग यू टेक योर फ़ोन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपने सेलेक्ट कर लेना है आपकी जो रिंगटोन है कितनी बार बजनी चाहिए, एक दफ़ा, दो दफ़ा या तीन दफ़ा। तो यहाँ पे मैंने एक दफ़ा सेलेक्ट की हुई है। उसके बाद यहाँ पे म्यूज़िक का वॉल्यूम आपने फुली रख देना है। उसके बाद वॉइस पे करके आप यहाँ पे मेल वाले पे कर सकते हैं और यहाँ पे फ़ीमेल वाले पे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फ़ीमेल वाले पे किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आपने जो है म्यूज़िक लगा देना है, क्योंकि म्यूज़िक के बगैर जो है वो रिंगटोन आपको मज़ा नहीं देगी। तो यहाँ पे आपने कोई भी एक बैकग्राउंड म्यूज़िक रख देना है। तो यहाँ पे मैं एक रख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको अभी प्ले करके दिखाऊंगा कि किस तरह से वो रिंगटोन प्ले होती है। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। अगर आप इसको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपने डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपने जो है उसके बाद ये आपके मोबाइल के अंदर डाउनलोड हो जाएगी। तो यहाँ पे आपने यहाँ पे उस पर क्लिक कर देना है। तो अगर आप इसको अपने रिंगटोन पे रखना चाहते तो यहाँ पे आपने सेट एज रिंगटोन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपकी ये रिंगटोन आपके मोबाइल फ़ोन की रिंगटोन पे सेट हो जाएगी। जब भी आपके पास कॉल आएगी तो ये आपकी रिंगटोन बजना स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।